नमस्कार मित्रों, मैं डॉक्टर विनय शंकर प्रसाद फिर से हमारे चैनल पर आपका एक बार से वेलकम है। आज का हमारा जो सब्जेक्ट है, टॉपिक है, विषय है टिनिटस, रिंगिंग, कान से आवाज़ आना। तो ये क्या है और क्या इसका ट्रीटमेंट है और क्या कारण है, इसको विस्तार से आज समझेंगे। तो ये जो कान से आवाज़ आना, टिनिटस या रिंगिंग जो है, इसका बहुत सारा कारण है। कोई भी आदमी यदि लंबे समय तक नॉइज में, आवाज़ में, साउंड वाले जगह हमें किसी माने साउंड वाला जगह हमें यदि नॉइज वाला जगह हमें काफ़ी दिनों से वर्किंग प्लेस है उस जगह पर काम करता है तो उससे प्रॉब्लम आ सकती है। या कोई अल्कोहल का पेशेंट है, अल्कोहलिज्म का है, अल्कोहल हमेशा लेते रहता है, शराब का सेवन करते रहता है, तो उसे भी ये कान से आवाज़ आने वाली परेशानी हो सकती है। या ये सबसे जो ये इसका मुख्य जो कारण है, ये ओल्ड एज में भी होता है। जैसे जिस आदमी का उम्र 70-80 हो गया, उसे भी ये चीज़, कान से आवाज़ें आना, कान में साएँ साएँ करना, कान में रिंगिंग करते रहना, ये जो है ओल्ड एज में 70-80 के बरस में यदि होता है किसी आदमी को, तो ये ट्रीटमेंट से ठीक नहीं होता है और इसका अभी तक कोई दवाई इजाद नहीं हुआ है और रिसर्च आविष्कार इसका अभी तक कोई मेडिसिन नहीं हुआ है। यदि यही कान से आवाज़ आने की बीमारी यदि वो युवकों की हो जाए, नए उम्र के आदमी लोगों की हो जाए, तो उसे ट्रीटमेंट अवश्य करानी चाहिए, क्योंकि इसका जो कारण जो है, कान का नर्व जो है, कान का जो नस जो है, ये डैमेज हो जाता है किसी कारणवश। तो कान का जब नस डैमेज हो जाता है इत्यादि कारणों से लेकर किसी कारणवश यदि डैमेज हो जाता है, तो उसको अपनी युवाओं की मतलब जो यंग जनरेशन है उन्हें इसकी इलाज अवश्य करानी चाहिए। ये पूरी तरह ठीक हो सकता है। तो इसको कारणों पर मैंने प्रकाश डाला और इलाज पर भी प्रकाश डाला। तो ये जानकारी आपको कैसी लगी, शेयर कीजिए, कमेंट कीजिए।